जी बताइए क्या हो गया आपको? सर हमको 3-4 दिन से फीवर के साथ खांसी खांसी के साथ सबसे आ रहा है। मेरे और बहुत तेजी से बुखार आ रहा है और बीपी हाई हो जाता है, लो हो जाता है। ठीक है, तो बीपी आपका टेस्ट कर दें। और आपने अभी तक कुछ टैबलेट ली है? हाँ सर, तो उससे क्या आपको कुछ फायदा हुआ कि नहीं हुआ? नहीं अभी हुआ है। उसको अपन लो नहीं मानेंगे, क्योंकि आपको फीवर आ रहा है तो उस कारण से ये चीज देखने को मिल जाती है। मैं आपको कुछ टेस्ट बताता हूँ, टेस्ट करिएगा, इससे क्लियर हो जाएगा कि आपको प्रॉब्लम बन रही है वो किससे बन रही है कि किसी और कारण से। आपको ये रेंज और चेक मिलेगा नहीं? में थोड़ा सा कंजेशन लग रहा है, और एक बार चेस्ट एक्सरे भी करवा लेना, ठीक है? जैसे क्लियर हो जाएगा कि कोई प्रॉब्लम बनती है। इतनी ज्यादा खराब नहीं है, आपका थोड़ा सा लिम्फोसाइट बढ़ा हुआ है जिससे आपके वायरल इंफेक्शन की संभावना हो सकती है। आपका जो एक्सरे है लग रहा है, देखिए ये ब्लैक एज जो है, ब्लैक एज एयर एंट्री को बताता है, और व्हाइट एज जो है ये पानी को या फिर कोई कंजेशन हो या कोई कैविटी हो। नीचे वाले में कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई कंजेशन हो या कोई कैविटेशन बन रहा हो। टैबलेट दे रहा हूँ, इनको आप लीजिए, बाकी कोई प्रॉब्लम आती तो बताइए आप। अभी तक आपने टैबलेट ली है या इंजेक्शन लगवाए हैं? अभी टैबलेट मत लीजिए। बुखार कितने दिन से आ रहा है आपको? 4 से 5 दिन। अभी तेज बुखार आ रहा है, स्लो आ रहा है और खाना पड़ने दर्द भी होता है। आपको पता वायरल होता कैसे है? वायरल होने का मुख्य कारण अपना जो इम्यूनिटी है, इम्यूनिटी का लूज होने के कारण ये चीज देखने को मिलती है। अपन इम्यूनिटी को बूस्ट कैसे कर सकते हैं? कुछ खास टिप्स मैं आपको बताता हूँ। अगर आप शाकाहारी हैं तो आप इम्यूनिटी को बूस्ट स्प्राउट लेके, यानी हम अनाज या चने लेकर के कंप्लीट कर सकते हैं। आप अपनी जो डाइट है, डाइट को 2 से 3 बार प्रॉपर डाइट लेकर के अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। ये बॉडी जो है खाने में चलती है, अगर आप खाने को प्रॉपर टाइम से लेंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, छोटी मोटी बीमारियां घेरेंगी नहीं। इसलिए आप अच्छे से डाइट लीजिए, रात को 1 गिलास दूध पीजिए और ये दवाइयां प्रॉपर लीजिए। बाकी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो एक बार मुझसे मिल लो आप, और एक मैं आपको इम्यूनिटी का सीरप भी लिखता हूँ जिससे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी। अगर कोई प्रॉब्लम आती तो एक बार बताइएगा मुझको। ठीक है, तो जैसे आप इतना लीजिए, एक बार मुझसे मिलिए।